अगर आप अपने घर में बजीज की ब्रीडिंग करना चाहते हैं तो सबसे पहले सही ब्रीडिंग केज सेटअप होना बहुत जरूरी है। केज साफ और थोड़ा स्पेशियस होना चाहिए जिसमें पर्चेस, फूड बॉल और क्लीन वाटर हमेशा उपलब्ध हो। ब्रीडिंग के लिए वुडन नेस्ट बॉक्स लगाना जरूरी होता है। फीमेल बजी इसी नेस्ट बॉक्स के अंदर जाकर एग्स देती है। जब मेल और फीमेल बजी एक दूसरे के साथ बॉन्डिंग करने लगते हैं तो इसका मतलब है कि ब्रीडिंग प्रोसेस शुरू होने वाला है। कुछ दिनों बाद फीमेल बजी 2 से 6 एग्स तक दे सकती है और फिर वो नेस्ट बॉक्स में बैठकर उन्हें इंक्यूबेट करती है। अगर आप बजीज की ब्रीडिंग और केयर के बारे में और ऐसे हेल्पफुल वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें